हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सुहाने मैथ पर। दोस्तों, मैं हूं शिवरंजन और आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वर्ष 2018 के ग्रुप डी एग्ज़ाम में साइंस से जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उसका तीसरा पार्ट। दोस्तों, अगर आप पहला और दूसरा पार्ट देखना चाहते हैं तो वो वीडियो अपलोड है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आइए दोस्तों, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। प्रश्न है, चाबी वाली घड़ी में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? ऑप्शन ए रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन बी गतिज ऊर्जा, ऑप्शन सी स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन डी उष्मीय ऊर्जा। तो दोस्तों, चाबी वाली घड़ी में स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है। इस प्रकार हमारा ऑप्शन सी सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आइए फ्रेंड्स, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लवण को हम खाने में उपयोग करते हैं? ऑप्शन ए एल्युमिनियम क्लोराइड, ऑप्शन बी सोडियम क्लोराइड, ऑप्शन सी जिंक क्लोराइड, ऑप्शन डी मैग्नीशियम क्लोराइड। तो दोस्तों, हम जिस नमक को खाते हैं वो सोडियम क्लोराइड है, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, इंसुलिन का निर्माण कौन सा अंग करता है? ऑप्शन ए अमाशय, ऑप्शन बी अग्नाशय, ऑप्शन सी बड़ी आंत, ऑप्शन डी यकृत। तो दोस्तों, इंसुलिन का निर्माण अग्नाशय करता है, अतः हमारा ऑप्शन बी सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सा गैस उत्तरदायी है? ऑप्शन ए नाइट्रोजन, ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ऑप्शन सी हीलियम, ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। तो दोस्तों, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्तरदायी है, अतः ऑप्शन डी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यह बहुत इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न है, प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से कब हटा दिया गया? ऑप्शन ए 2002, ऑप्शन बी 2011, ऑप्शन सी 1998, ऑप्शन डी 2006। तो दोस्तों, प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से वर्ष 2006 में हटाकर इसे बौने ग्रह के क्रम में रख दिया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, एक अश्वशक्ति समतुल्य है। अश्वशक्ति माने हॉर्स पावर, यानी कि एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? ऑप्शन ए 500 वाट, ऑप्शन बी 746 वाट, ऑप्शन सी 864 वाट, ऑप्शन डी 1000 वाट। तो दोस्तों, 746 वाट बराबर एक अश्वशक्ति, यानी कि इस एक अश्वशक्ति में 746 वाट होते हैं। इस प्रकार हमारा ऑप्शन बी सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न है दोस्तों, थर्मामीटर में कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? ऑप्शन ए मैग्नीशियम, ऑप्शन बी सोडियम, ऑप्शन सी पारा, ऑप्शन डी ओस्मियम। तो दोस्तों, थर्मामीटर में जिससे हम लोग पाठ्यांक नोट करते हैं उसमें पारा का इस्तेमाल किया जाता है। पारा को मरकरी भी कहते हैं दोस्तों। इस प्रकार ऑप्शन सी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, धातु तथा अम्ल की अभिक्रिया से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? ऑप्शन ए नाइट्रोजन, ऑप्शन बी सल्फर डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी हाइड्रोजन, ऑप्शन डी ऑक्सीजन। तो दोस्तों, धातु तथा अम्ल की अभिक्रिया से संभवतः हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है। इस प्रकार ऑप्शन सी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक बात और दोस्तों, अगर आपको प्रश्न अच्छे लगते हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल सुहाने मैथ को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो अपलोड करें इसका नोटिफिकेशन सीधा आपके पास पहुंच जाए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न है दोस्तों, भोजन का पाचन किस अंग से शुरू होता है? ऑप्शन ए मुंह से, ऑप्शन बी अमाशय से, ऑप्शन सी यकृत से, ऑप्शन डी छोटी आंत से।
तो दोस्तों नोट कर लें, भोजन का पाचन मुंह से ही शुरू होता है, क्योंकि मुंह में भोजन को चबाया जाता है और उसमें कुछ एंजाइम्स मिलते हैं। इस प्रकार पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, घरेलू परिपथ में उपकरण किस क्रम में जोड़े जाते हैं? ऑप्शन ए श्रेणी क्रम संयोजन में, ऑप्शन बी समांतर क्रम में, ऑप्शन सी स्टार क्रम में, ऑप्शन डी डेल्टा क्रम में। तो दोस्तों घरेलू परिपथ में जितने भी साधित्र जोड़े जाते हैं वे सभी समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं और समांतर क्रम को ही दोस्तों पारस्व क्रम संयोजन कहते हैं। इस प्रकार ऑप्शन बी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी विलयन का pH मान 7.4 है तो उसकी प्रकृति क्या है? ऑप्शन ए अम्लीय, ऑप्शन बी क्षारीय, ऑप्शन सी उदासीन, ऑप्शन डी लवणीय। तो दोस्तों जब pH स्केल का पाठ्यांक 7 से ऊपर बढ़ने लगता है तब हम कहते हैं कि विलयन की प्रकृति क्षारीय है, और अगर 7 से कम है तब हम कहते हैं कि विलयन की प्रकृति अम्लीय है। अतः 7.4 pH वाले विलयन की प्रकृति क्षारीय होगी। इस प्रकार ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? ऑप्शन ए आर्गन, ऑप्शन बी हीलियम, ऑप्शन सी रेडॉन, ऑप्शन डी नाइट्रोजन। तो दोस्तों विद्युत बल्ब में आर्गन गैस भरी जाती है ताकि उसमें जो तंतु लगे होते हैं, फिलामेंट होते हैं, उसका वाष्पीकरण न हो और बल्ब लंबे समय तक जलता रहे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, बर्तन में पानी किस विधि से गर्म होता है? ऑप्शन ए विसरण विधि से, ऑप्शन बी संवहन विधि से, ऑप्शन सी प्रसारण विधि से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बर्तन में जो पानी गर्म होता है वह संवहन विधि से होता है। हमारा ऑप्शन बी इसका सही है। हवा जो बहती है दोस्तों वो भी संवहन विधि से ही बहती है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश को आने में लगभग कितना समय लगता है? ऑप्शन ए 1.3 सेकेंड, ऑप्शन बी 2 सेकेंड, ऑप्शन सी 2.2 सेकेंड, ऑप्शन डी 3.1 सेकेंड। तो दोस्तों चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश को आने में लगभग 1.3 सेकेंड का समय लगता है। ऑप्शन ये इसका सही है। अगर दोस्तों दूरी के बारे में पूछे तो पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी 3,84,400 किलोमीटर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, हमें ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? ऑप्शन ए प्रोटीन से, ऑप्शन बी वसा से, ऑप्शन सी विटामिन से, ऑप्शन डी कार्बोहाइड्रेट से। तो दोस्तों हमें जो ऊर्जा प्राप्त होती है वह कार्बोहाइड्रेट से होती है। इस प्रकार ऑप्शन डी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, रानीखेत नामक भयंकर बीमारी किसमें होती है? ऑप्शन ए मुर्गियों में, ऑप्शन बी आलू में, ऑप्शन सी गेहूं में, ऑप्शन डी बकरी में। तो दोस्तों रानीखेत नामक भयंकर बीमारी मुर्गियों में होती है और यह एक वायरस जनित बीमारी है दोस्तों, जिससे बड़े स्तर पर मुर्गियां मारी जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, हमारे घरों में आपूर्ति प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कितनी होती है? ऑप्शन ए 50 हर्ट्ज, ऑप्शन बी 100 हर्ट्ज, ऑप्शन सी 150 हर्ट्ज, ऑप्शन डी 200 हर्ट्ज। तो दोस्तों जो विद्युत धारा हमारे घरों तक आती है उसकी आवृत्ति 50 हर्ट्ज है। इसका मतलब यह दोस्तों कि उसकी दिशा 1 सेकंड में 50 बार बदलती है। ऑप्शन ये इसका सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन ए जेम्स वाट, ऑप्शन बी जॉर्ज स्टीफेंसन, ऑप्शन सी मैकमिलन, ऑप्शन डी रुडोल्फ डीजल।
तो दोस्तों भाप इंजन का आविष्कार जेम्स वाट ने किया था। इस प्रकार ऑप्शन ए हमारा सही है। ऑप्शन बी के बारे में बात करें दोस्तों तो जॉर्ज स्टीफेंसन ने रेलगाड़ी का आविष्कार किया था। ऑप्शन सी मैकमिलन ने साइकिल का आविष्कार तथा रुडोल्फ डीजल ऑप्शन डी ने डीजल इंजन का आविष्कार किया था। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न है दोस्तों, दिया सलाई में किसका उपयोग होता है? ऑप्शन ए सफ़ेद फास्फोरस, ऑप्शन बी लाल फास्फोरस, ऑप्शन सी पीला फास्फोरस, ऑप्शन डी कार्बन का एक विशेष रूप। तो दोस्तों दिया सलाई में लाल फास्फोरस का इस्तेमाल होता है। इस प्रकार ऑप्शन बी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा प्रश्न है दोस्तों, विद्युत का चालन कौन नहीं करता है? ऑप्शन ए लवण, ऑप्शन बी आसुत जल, ऑप्शन सी अम्ल, ऑप्शन डी क्षार। तो दोस्तों आसुत जल यानी कि डिस्टिल वाटर विद्युत का चालन नहीं करता है। ऑप्शन बी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, पेड़ की आयु किससे ज्ञात की जाती है? ऑप्शन ए इसकी लंबाई से, ऑप्शन बी इसकी मोटाई से, ऑप्शन सी इसकी वलय से, ऑप्शन डी इसके छाल से। तो दोस्तों पेड़ की आयु इसके वलय से ज्ञात की जाती है। इस प्रकार ऑप्शन सी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न है दोस्तों, मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए 23, ऑप्शन बी 46, ऑप्शन सी 64, ऑप्शन डी 45। तो दोस्तों मानव में गुणसूत्रों की संख्या 46 होती है। अगर जोड़ी में पूछे दोस्तों तो ये 23 जोड़ी होती है। ऑप्शन बी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कौन कार्य करता है? ऑप्शन ए विद्युत मोटर, ऑप्शन बी ट्रांसफार्मर, ऑप्शन सी विद्युत घंटी, ऑप्शन डी विद्युत लाइट। तो दोस्तों विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर ट्रांसफार्मर तथा विद्युत जनरेटर कार्य करते हैं। इस प्रकार ऑप्शन बी हमारा सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न है दोस्तों, कोल्ड ड्रिंक में कौन सी गैस भरी जाती है? ऑप्शन ए नाइट्रोजन, ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी ऑक्सीजन, ऑप्शन डी हाइड्रोजन। तो दोस्तों कोल्ड ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरी जाती है ताकि इसका स्वाद तीखा हो और यह लंबे समय तक नष्ट न हो। इस प्रकार ऑप्शन बी हमारा सही है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद हुआ तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल सुहाने मैथ को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि सभी दोस्त इस वीडियो का लुत्फ़ उठा सके। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।